नमस्कार, मैं यशवंत कुमार, सह-आचार्य हिंदी, राजकीय वाणिज्य महाविद्यालय कोटा, स्नातक प्रथम वर्ष, वाणिज्य की सामान्य हिंदी पाठशाला में आपका स्वागत करता हूं। और अब हम दिल्ली कविता के तीसरे चरण, अंतिम चरण की ओर बढ़ रहे हैं। हुक न उठे जहांगीर दिल में, कूक न उठे कब्र मदमाती, गौरव के गुरु रो न पड़े हा, दिल्ली घूंघट क्यों न गिराती। हुक न उठे जहांगीर दिल में, महान शासक जहांगीर अपने हृदय में वेदना से न भर जाए। कूक न उठे कब्र मदमाती, उसकी मदमस्त कब्र, उसकी शक्ति और संपन्नता की प्रतीक कब्र से विद्रोह का स्वर न गूंजने लगे। गौरव के गुरु रो न पड़े हा, दिल्ली घूंघट क्यों न गिराती। हे दिल्ली, तो अपनी निर्लजता का, अपने वैभव विलास का प्रदर्शन क्यों नहीं रोकती। तेरे इस अभद्र आचरण के कारण गौरव के गुरु, भारत के गौरव को बढ़ाने वाले महान राष्ट्रीय नायक कहीं रोने न लग जाएं। बाबर है, औरंग यहीं है, मदिरा वो कुल्टा का द्रोही। हे दिल्ली, यहीं पर बाबर की भी समाधि है, औरंगजेब की भी है। मदिरा वो कुल्टा का द्रोही, वो औरंगजेब जो शराब और उल्टा स्त्रियों का शत्रु था, उसकी समाधि भी यहीं पर है। बक्सर पर मत भूल यहीं है, विजयी शेर शाह निर्मोही। बक्सर का विजेता शेर शाह जो निर्मोही है, जो किसी से मोह नहीं करता, उसकी समाधि भी यहीं पर है। इस बात को तू भूल मत। ये महान शासक कहीं जीवित होकर तुझे शालीनता सिखाने के लिए विद्रोह न कर दें। अरे संभल ये कब्र न फटकर कहीं बना दे द्वार। तुझे संभलना चाहिए, कहीं ये कब्र फट करके कोई दरवाज़ा ना बना दे। निकल न पड़े क्रोध में लेकर शेर शाह तलवार। शेर शाह जो है क्रोध में भरकर तलवार लेकर बाहर निकल आए। अर्थात भारत का जो गौरव में अतीत है, वो भारतीयों को प्रेरणा देकर किसी भी दिन विद्रोह खड़ा कर सकता है। और तुझे तेरी निर्लजता, क्रूरता, कठोरता, अभद्रता के लिए दंडित कर सकता है। इस बात का संकेत इन काव्य पंक्तियों में कवि कर रहा है। समझाएगा कौन उसे फिर, अरे संभल नादान, इस घूंघट पर आज कहीं मच जाए न फिर संहार। हे नादान, हे ना समझ, तो इस बात को समझती क्यों नहीं है कि शालीनता का परित्याग करना उचित नहीं है, वैभव और विलास का इस तरह का अभद्र प्रदर्शन उचित नहीं है। और यदि भारतीय जनता संगठित होकर जाग गई तो शेरशाह की तरह ही चारों ओर संहार प्रारंभ कर देगी, राष्ट्र में क्रांति हो जाएगी, तेरा ये वैभव और विलास नष्ट हो जाएगा। जरा गिरा ले घूंघट अपना और याद कर वह सुख सपना, नूर जहाँ की प्रेम व्यथा में दीवाने सलीम का तपना। जरा गिरा ले घूंघट अपना, तू अपना घूंघट गिरा ले, अर्थात शालीनता सीख। और याद कर वह सुख सपना, अपने अतीत के सुख सपनों का स्मरण कर। नूर जहाँ की प्रेम व्यथा में दीवाने सलीम का तपना। किसी काल में इसी दिल्ली में नूर जहाँ के प्रेम में डूबकर दीवाना सलीम विरह से तपता रहता था। गुंबद पर प्रेमी का कपोती के पीछे कपोत का उड़ना। और ऐसा एक किस्सा उस कालखंड का है कि जहांगीर जो है अपनी प्रेमिका को कबूतरों का एक जोड़ा देकर जाता है। एक कबूतर को उसकी प्रेमिका उड़ा देती है, नूरजहां उड़ा देती है। फिर जहांगीर आके पूछता है कि पहले वाला कैसे उड़ा, तब वो दूसरा भी उड़ा देती है। और उसके इस भोलेपन पर जहांगीर मुग्ध हो जाता है। तो यहाँ पर उसी और संकेत किया गया है, गुंबद पर प्रेमिका कपोती के पीछे कपोत का उड़ना, जीवन की आनंद घड़ी में जन्नत की परियों का जुड़ना। यहाँ पर गुंबद पर प्रेमिका कपोती के पीछे कपोत उड़ता है और जीवन की आनंद घड़ी में जन्नत में जैसी परियां होती है, उस प्रकार का जमावड़ा किसी कालखंड में यहाँ पर हुआ करता था। वैसे दरबार, वैसे वैभव, वैसे नृत्य, वैसी कलाएं यहाँ पर हुआ करती थी। फिर भी अभद्रता नहीं थी, फिर भी एक प्रकार की शालीनता थी। जरा याद कर यहीं नाती थी मेरी मुमताज अतर में। इसी जगह पर जो है मेरी जो मुमताज है, जिसके मुमताज के नाम पर जो ताजमहल बनाया गया है, वो कभी इत्र में यहाँ पर स्नान करती थी। तुझसी तो सुंदरी खड़ी रहती थी पैमाना लेकर में। तरह तरह की शराब लेकर सुंदरियाँ उसकी सेवा में खड़ी रहती थी। सुख सौरभ आनंद बिछे थे गली कूच वन वी थी नगर में। तब कल दिल्ली संपन्न नहीं थी, संपन्नता राष्ट्रव्यापी थी। सुख, सुगंध, आनंद राष्ट्र के हर गली में
कूचे में, जंगलों में, वीथियों में, नगरों में बिछे हुए थे, अर्थात संपूर्ण राष्ट्र सुखी और संपन्न था। कहती जिसे इंद्रपुर तू वह तोता प्राप्तियाँ घर घर में, जिसे तू इंद्रपुर कहती है वह किसी कालखंड में दिल्ली और संपूर्ण भारत के घर घर में व्याप्त था, अर्थात भारत सुखी, संपन्न, शक्तिशाली राष्ट्र था। आज आंख तेरी बिजली से कौंध कौंध जाती है। उस काल में दिल्ली में बिजली आई और बिजली की चमक दमक में दिल्ली में कौंध उत्पन्न होने लगी। दिए बुझ गए, दियों की जगह बिजली की झिलमिलाहट व्याप्त हो गई। इस ओर भी कवि संकेत कर रहा है, हमें याद उस स्नेह दीप की बार बार आती है। तेल पर आधारित मंद मंद आलोक फैलाने वाले दियों की स्मृति हमें बिजली के इस आंखों को चौंधी आने वाले उजाले में भी निरंतर बनी रहती है। अर्थात संपन्नता, वैभव विलास के बीच भी कवि को दीनहीन जन की, सामान्य जनता की स्मृति निरंतर बनी रहती है। वह सामान्य जनता पर होने वाले अन्याय अत्याचार का स्मरण कर व्याकुल रहता है। खिले फूल पर मोह न सकती, हमें अपरिचित छटा निराली। दिल्ली में अंग्रेज तरह तरह के अनेक विदेशी फूलों को लेकर आए हैं। यह परिचित छटा के जो फूल हैं वे खिले हुए हैं। इन आँखों में घूम रही अब भी मुरझे गुलाब की लाली। गुलाब, मुगल कालीन गुलाब के बगीचे मुरझा गए, पर हमारी आँखों में आज भी मुगल कालीन वैभव और उनके जो गुलाब हैं उनकी लालिमा छाई हुई है। उठा कसक दिल में लहराता है यमुना का पानी। यमुना का पानी, यमुना जिसके किनारे दिल्ली है, जिसके किनारे आगरा है, जिसके किनारे ताजमहल है, जिसके किनारे लाल किला है, वह अपने अतीत के वैभव का स्मरण कर अपने दिल में एक वेदना भरकर लहराता है। पलकें जो रही बीते वैभव की एक निशानी। पलकें आज भी जो अतीत में वैभव था मुगल काल में और उससे भी पहले के कालखंडों में उस वैभव की प्रतीक्षा कर रही हैं, उस वैभव की निशानियों को देख रही हैं। दिल्ली तेरे रूप रंग पर कैसे हृदय फंसेगा, बाट ज्योति खंडर में हम कंगालों की रानी। दिल्ली तेरा जो रूप रंग है, तेरा जो हृदय, तेरा जो वैभव विलास है, उस पर हम मोहित नहीं होंगे। बाट ज्योति खंडर में हम कंगालों की रानी। हम जो दीनहीन जन है, जो गरीब भारतीय जनता है, जो अन्य अत्याचार से पीड़ित सामान्य जनता है, वही हमारी रानी है। वो खंडरों में निवास कर रही है। जब तक संपूर्ण राष्ट्र वैभव विलास से परिपूर्ण संपन्न नहीं हो जाता, अन्याय अत्याचार से, दास्ता दीनता दरिद्रता से मुक्त नहीं हो जाता, तब तक हम भारत के स्वाधीनता सेनानी तेरे वैभव विलास पर मुग्ध नहीं होंगे। शासन के षड्यंत्रों में फंस करके स्वाधीनता संग्राम से विराम नहीं लेंगे। इस प्रकार का भाव इस कविता में निरंतर अनुगुंजित होता रहा है और हमें भविष्य में भी इसका स्मरण रखना चाहिए कि केवल दिल्ली या नगर और महानगर ही समृद्ध और संपन्न न हो। देश की जो संपन्नता और समृद्धि है कुछ परिवारों, कुछ महानगरों तक सीमित होकर न रह जाए, वह राष्ट्रव्यापी हो और शासन सामान्य जनता के प्रति संवेदनशील हो। वह क्रूरता, अन्याय अत्याचार का परित्याग करे, जनता के सुख दुख में सहभागी हो, दिल्ली सुशासन की प्रतीक हो। इस प्रकार की मंगल कामना के साथ मैं अपनी वाणी को विराम देता हूँ। जय हिंद, जय भारत।